بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، وقال الله تعالى: وأقيم الصلاة لذكري. صدق الله وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم، عزیزان مکرم اور بالم مسجد کے مسلیان اور ٹوٹنگ اسلامک سینٹر کے مسلیان اور معزز دینی ماہور بہنیں اور پیارے بچے اور بچیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا سبق چل رہا ہے کہ رمضان میں ہم نے کیا سیکھا اور رمضان کے بعد ہمیں اس پر کیا عمل کرنا چاہیے. اس سلسلے میں دو تین روز سے میں بیان کرتا تھا کہ اللہ سے تعلق ہمارا کس طرح پیدا ہو، تقویٰ ہماری زندگی میں کس طرح آئے. اس کے لیے ہم نے رمضان گزارا، یہ اللہ تعالیٰ نے پورا مہینہ دیا کہ ہمارے اندر تقویٰ آ جائے. بہت سے اعمال ہم نے کیے یہاں رمضان کے اندر، ان میں ایک عمل یہ ہے کہ ماشاء اللہ نمازوں کی پابندی. اب تو ہم یہ لاک ڈاؤن میں تھے، ماشاء اللہ ہر گھر جو ہے مسجد بنا ہوا تھا، خانقاہ بنا ہوا تھا. ماشاء اللہ بڑے بھی نماز پڑھ رہے ہیں، بچے بھی نماز پڑھ رہے ہیں، گھروں کے اندر مدرسہ چل رہا تھا، آن لائن بچے پڑھتے تھے. لیکن بس رمضان ختم ہو گیا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہماری نمازیں ختم ہو جائیں، ہمارا تلاوت قرآن ختم ہو جائے، ہمارا ذکر و اذکار ختم ہو جائے. تو ان میں ایک اہم چیز جو تھی جس کو آج آپ کو بیان کرنا ہے، نماز ہے. میرے محترم بھائیوں اور دوستوں اور میری معزز ماں اور بہنیں، ہر مسلمان عاقل بالغ پر اللہ تعالیٰ نے پانچ وقت کی نماز فرض کی ہے. اس کے اندر کوئی تخصیص نہیں ہے، ہر مسلمان پر، وہ شہری ہو، دیہات کا رہنے والا ہو، وہ حاکم ہو، محکوم ہو، وہ پرائم منسٹر ہو یا رعایا ہے، پبلک ہو، مالدار ہو، غریب ہو، سب پر پانچ وقت کی نماز ہر عاقل بالغ مسلمان، مرد عورتوں پر اللہ نے پانچ وقت کی نمازیں فرض کی ہیں. تو ہم کو چاہیے کہ یہ اللہ کا فریضہ ہم خشوع اور خضوع کے ساتھ اور اس کو بہت دلچسپی کے ساتھ، یہ نہ سمجھے کہ نماز ہمارے لیے ایک بوجھ ہے، بوجھ سمجھ کر ہر دن سے پڑھنا نہیں ہے، بلکہ تھوڑی سی ہمت کر کر خوش دلی کے ساتھ، خشوع اور خضوع کے ساتھ، ذوق اور شوق کے ساتھ اس فریضے کو ادا کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ایک جگہ فرمایا کہ اعمال کے اندر سب سے مشکل کام جو ہے وہ نماز ہے. دیکھو، روزہ بھی ایک مشکل کام ہے، لیکن روزہ کیا ہے کہ سال میں ایک مرتبہ فرض ہوتا ہے، وہ بھی ایک مہینے کے لیے. اس میں جو بیچارے بہت زیادہ بوڑھے ہو چکے ہیں، روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں، تو اس کے لیے بعد میں فدیہ دینا پڑتا ہے، اگرچہ وہ سب پر فرض ہے. اسی طرح حج ہے، وہ زندگی میں ایک ہی مرتبہ فرض ہے. زکوٰۃ مالداروں پر فرض ہے، اور 40% دینا ہے اور صاحب نصاب ہو تو اس کے اوپر فرض ہوتا ہے. لیکن نماز ایک ایسی چیز ہے کہ ہر مسلمان عاقل بالغ پر، مالدار ہو یا غریب ہو، بادشاہ ہو یا محکوم ہو، شہری ہو یا دیہاتی ہو، تندرست ہو یا بیمار ہو، اگر کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کر پڑھو، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے لیٹ کر پڑھو، لیکن نماز معاف نہیں ہے، موت تک معاف نہیں ہے. اور ہم لوگ اس کے اندر بہت زیادہ ہم لوگ کوتاہی کرتے ہیں. تو ہمیں رمضان کے اندر مشکل کام ہے، اس لیے کہ پانچ وقت کی نماز پڑھنا ہے اور اوقات مختلف پر پڑھنا ہے. فجر کے وقت میں فجر پڑھنا ہے، ظہر کے وقت میں ظہر پڑھنا ہے، عصر کے وقت میں عصر پڑھنا ہے، مغرب کے وقت میں مغرب، عشاء کے وقت عشاء پڑھنا ہے، اوقات مختلفہ پر پڑھنا ہے. اگر پانچ نمازیں آدمی صبح پڑھ لے ایک ساتھ تو آسان ہے، رات کو پڑھ لے تو آسان ہے، لیکن اوقات مختلفہ نے پڑھنا،
ये ज़रा मुश्किल है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया वस्तईनु बिस्सब्र वस्सला व इन्ना लकबीरतुन इल्ला अलल खाशईन। तुम अल्लाह ताला से मदद हासिल करो सब्र और नमाज के ज़रिए। व इन्ना लकबीरा, और नमाज बहुत मुश्किल है इस, मगर इल्ला अलल खाशईन, मगर जो खुशू करने वाले हैं उनके लिए कोई मुश्किल नहीं है। खुशू करने वाले कौन हैं? तो अल्लाह ताला ने खुद ही उसकी तारीफ़ फरमा दी कि अल्लज़ीन यज़ुन्नून अन्नहुम मुलाक़ु रब्बिहिम व अन्नहुम इलैहि राजिऊन। जिन लोगों का ये गुमान है, यकीन है कि उनके रब से उनकी मुलाकात होना है और लौट कर अपने रब के पास जाना है, उनके लिए मुश्किल नहीं है, बल्कि उनके लिए तो बहुत बड़ी नेमत है। उनके लिए तो नमाज दिल का करार, आँखों की ठंडक है और दिल का सुकून है उसके लिए दो। और इस आयत के अंदर दोनों चीज़ें, तरगीब भी और तरहीब भी है। नमाजी आदमी ये सोचेगा कि अल्लाह ताला मैं इसका फ़र्ज अदा करूँगा तो कल रब के पास जाऊँगा तो रब मुझे इनाम अता फरमाएगा, और अगर मैं नमाज को छोड़ दिया तो अल्लाह ताला मुझे सजा देगा। रियादुस सालीन के अंदर एक हदीस आती है कि अव्वल मा युहासिबु बिल अब्दु यौम अल क़ियामत अस्सलात। क़ियामत के दिन हुकूकुल्लाह में सबसे पहले जिस चीज़ का सवाल होगा वो नमाज होगी। रोज़े महशर के जा गुदास बोत अव्वल पुरसी से नमाज बोत। क़ियामत के दिन जो नफसी का आलम होगा सबसे पहले नमाज की पूछो। तो अल्लाह ताला ने हम पर ये पांच नमाजें फ़र्ज की है। माशाल्लाह हमारे इंग्लैंड के अंदर माशाल्लाह कितनी बेहतरीन मस्जिदें बनी है। हमारी बालम मस्जिद देख लो कितनी वसी है, कितनी खूबसूरत है। टूटिंग इस्लामिक सेंटर देखो और बहुत सी मस्जिद है। तो मस्जिद तो हमने ज़ाहरी ज़ेबो ज़ीनत से तो मस्जिद को आबाद कर दिया, लेकिन मस्जिद की असल आबादी जो है वो आमाले मस्जिद से है। और अल्लाह ने इसको इतना आसान कर दिया है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाए कि जोले तल अद मस्जिद व तहूरा। अल्लाह ने पूरे ज़मीन को मस्जिद और पाक बना दिया। अगर आप दफ्तर में हैं, कोई जगह काम करते हैं फैक्ट्री के अंदर, आप मस्जिद में नहीं जा सकते हैं, आप फैक्ट्री में नमाज़ पढ़ लो। आप एयरपोर्ट पर है, एयरपोर्ट पर नमाज़ पढ़ो। रेलवे स्टेशन पर है, वहाँ नमाज़ पढ़ लो। पूरी ज़मीन को अल्लाह ताला ने मस्जिद बना दी। और ये सदका जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का अगली उम्मतों में उनकी इबादत, उनके इबादत खाने में हो सकती थी। ईसाई जो है उनकी इबादत खाने के अंदर, उनके चर्च में उनकी इबादत हो सकती है। हिंदू इतने मंदिर के अंदर अपनी इबादत करते हैं तो, लेकिन हमारे लिए अल्लाह ने यह आसान कर दिया कि आप जहाँ भी हो, जब नमाज का वक्त हो गया तो आप नमाज़ पढ़ लो। तो नमाज सब मुसलमानों के ऊपर फ़र्ज है। तो मस्जिदें इतनी शालिंदान बना दी, जुमा के दिन पूरी मस्जिद भरी होती है, लेकिन और दिनों के अंदर मस्जिद खाली होती है। तो ये मस्जिद जो है ये क्या करती है, हमें बददुआ देती है। वो इकबाल ने कहा था, मस्जिद तो बना दी शब भर में ईमा की हरारत वालों ने, मस्जिद तो बना दी शब भर में ईमानी ईमा की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी है बरसों में नमाजी बन न सका। मेरे उस्ताद हजरत मौलाना अहमदुल्ला साहब रहमतुल्लाह अलैह वो फरमाते थे कि फिर ये मस्जिद है बना दी, लेकिन आमाल मस्जिद से उसको भरते नहीं, तो फिर ये मस्जिद है बददुआ देती है। हम अल्लाह के घर को, मसाजिद को आबाद करेंगे, अल्लाह ताला हमारे घरों को आबाद करेगा। तो इकबाल ने कहा था, मस्जिद मरसिया खाए के नमाजी न रहे। मरसिया किसको कहते हैं? किसी के मरने के बाद जो पढ़ा जाता है मरसिया, उसको कहते हैं। फिर ये मस्जिद जो है ये बददुआ देती है, मस्जिद मरसिया खाए के नमाजी न रहे, यानि वो साहिब औसाफ हिजाजी न रहे, रह गई रस्म अज़ा और रूह बिलाली न रही, रह गई रस्म अज़ा और रूह बिलाली न रही, फलसफा रह गया तलकीन गजाली न रही। एक दौर था, एक वक्त था कि मुसलमानों की नमाज से ऐसा ज़ौक और शौक था कि मैदान कारजार में भी अगर नमाज का वक्त आ जाता था तो मुसलमान वहीं पर भी नमाज शुरू कर देता। आ गया एन लड़ाई में घर वक्त नमाज, आ गया एन लड़ाई में घर वक्त नमाज,
किबला रूहो के जमी बोस हुई कौम हिजाज, किबला रूहो के जमी बोस हुई कौम हिजाज, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज, बंदे साहिबो मोहताज गनी सब एक हुए, बंदे साहिबो मोहताज गनी सब एक हुए, जब तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए। अल्लाह के घर में कोई छोटा बड़ा नहीं। हमारे उस्ताद तो फरमा कहते थे बड़े कि अल्लाह के घर में आए सब बंदे हो गए, कोई मुतवल्ली नहीं कोई मुतवल्ला नहीं, सब बंदे अल्लाह के हैं। तो मेरे दोस्तों और भाइयों और मेरी बहनों, माशाल्लाह हमारी बहनें जो है वो रोज़ा रखने में तो माशाल्लाह बहुत आगे होती हैं, लेकिन नमाज में ज़रा सुस्ती हो जाती है। तो इसलिए सब भाइयों से, सब बहनों से, सब बेटियों से, सब जवानों से मैं गुजारिश करूँगा कि देखो आज 28 सप्त हो गई, कल 29 है, तो अब ये 2 दिन बाकी है। अल्लाह से रो कर मांगे, खूब रो रो कर गिरा कर अल्लाह से मांगे कि अल्लाह हमें नमाज का पाबंद बना दे और मौत तक हमें नमाज का पाबंद बना दे। जिसको नमाज से मोहब्बत और शौक़ आ गया तो उसको चैन नहीं आता है। देखो ये अल्लाह ताला की इतनी बड़ी नेमत है। कभी कभी हम सफ़र करते हैं मैनचेस्टर के अंदर, बोल्टन में जाता हूँ कभी कभी, रात को 12 बजे यहाँ पहुँचता हूँ लंदन में घर पर, 12 बजे 1 बजे, और ईशा की नमाज़ पढ़ी ना होती है तो बेचैनी होती है, लेकिन जब हमने ईशा की नमाज़ पढ़ ली दिल में सुकून आ गया, अल्हम्दुलिल्लाह आज ये फरीज़ा मैंने अदा कर दिया। हज़रत मौलाना फजल रहमान गंज मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह, वो हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह उनके पास गए तो कहने लगे अशरफ अली जब सज्दे में जाता हूँ तो ऐसा महसूस होता है कि अरे मेरे मुंह के अंदर मिठाई आ गई, इतनी मुझे लुत्फ होता है, और जब मैं सज्दे में जाता हूँ तो ऐसा मुझे महसूस होता है कि अल्लाह ने मुझे बोसा दे दिया। और जन्नत के अंदर जाएंगे तो अल्लाह ताला से मैं ये कहूँगा कि मेरे पास हूर आएगी तो मैं उसको कहूँगा बीबी नमाज़ पढ़ना हो तो यहाँ आ जाओ, और अगर नमाज नहीं पढ़ना हो तो जाओ। उनको कैसा ज़ौक और शौक है कि वो तमन्ना करते हैं कि जन्नत मिलेगी, लेकिन वहाँ भी अगर नमाज ना मिले तो क्या काम की। नमाज से ताल्लुक माल्ला पैदा होता है, हमारे सारे मसाइल हम नमाज ही होंगे फिर अल्लाह ताला से नमाज के बाद हम मांगेंगे। तो यह नमाज बहुत अच्छी चीज़ है, अल्लाह तबारक व ताला हम सबको एहतमाम के साथ नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, खुशो और खुजू के साथ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। अगर अभी मुश्किल हो तो जैसी भी आदत बनती है इसको बनाने की कोशिश करें। अल्लाह तबारक व ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला बीमारों को शिफाए कामिला आजिला अता फरमाए। अल्लाह मरहूमिन की मगफरत फरमाए। अल्लाह हम सब से राज़ी हो जाए। अल्लाह उसकी रज़ा वाले काम करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तू राज़ी हो जा, अल्लाह तो रज़ा वाले काम करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह तेरी मोहब्बत नसीब फरमा, तेरी मारिफत नसीब फरमा, तेरे महबूब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अजमत इत्तबा गुलामी नसीब फरमा। आपकी नमाज आँखों की ठंडक थी, अल्लाह हमें भी पूरी ज़िंदगी मौत तक नमाजों का अहतमाम करने की तौफीक अता फरमा। ये मालिकुल मुल्क अपनी दरियाए रहमत से तो कादिर मुतलक है, ए अल्लाह हमारी रियाकारी को इखलास में बदल ले, ए अल्लाह हमारे निफाक को ईमान यकीन में बदल ले, ए अल्लाह हमारी बुरी सोच को, ए अल्लाह हमारी बुरी सोच को और गलत सोच को नेक सोच में, अच्छी सोच में बदल ले, हमारे बुरे ख्यालात को अच्छे ख्यालात में बदल ले। या अरहमुर राहिमीन हमारे बुरे अखलाक को अच्छे अखलाक में बदल ले, ए अल्लाह हमारे बुरे अखलाक को अच्छे अखलाक में बदल ले। ए अल्लाह हुस्ने खातिमा अता फरमा, उसवे खातिमा से हम सब की हिफाजत फरमा। अल्लाह वक्त नज़ा में हम सब की ज़ुबान पर कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह जारी व सारी फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन, रहमतिका या अरहमुर राहिमीन।